आदित्य प्लीज ऑन योर कैम। लेट्स बिगिन। ABC is an isosceles triangle in which altitudes BE and CF are drawn to sides AC and AB respectively. Given लिख लेते हैं सबसे पहले. Given. हाँ तुम लोग भी लिखो. तुम्हें भी लिखना है. हाँ वो देखेंगे. वो देख. Given. Triangle ABC is isosceles. ठीक है, दैट मीन्स ए बी इज इक्वल टू ए सी, राइट? अच्छा, सी एफ इज परपेंडिकुलर टू ए बी एंड बी ई इज परपेंडिकुलर टू ए सी. ये सब गिवन है. टू प्रूव द एल्टीट्यूड्स आर इक्वल, दैट मीन्स सी एफ इज इक्वल टू बी ई. दिस इज वॉट वी हैव टू प्रूव. देर इज नो नीड ऑफ एनी कंस्ट्रक्शन. Okay, so let me ask Zeba. She's here. Let us welcome her by asking a question. Zeba, first thing which we do always to prove something. Here, of course, we have to use congruency. Congruency ke to bina hoga nahi hai. But congruency ke liye we have to select triangles. We have to choose the triangles. Tell me which two triangles should we select to prove that CF is equal to BE? Okay. तो मैं कुछ लिख नहीं रहा हूं क्योंकि मुझे थोड़ा डाउट है. ठीक है, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज, ये जो दो ट्रायंगल ज़ेबा ने मुझे बताए अभी, बी एफ सी, इसको मैं यहां बना दूंगा सो दैट ऑल ऑफ यू कैन सी. और जो दूसरा ट्रायंगल है ई बी सी, एंड नेम देम. दिस इज एफ, दिस इज बी, दिस इज सी, दिस इज ई, दिस इज बी, दिस इज सी. ठीक है, ये दो ट्राइंगल तुम बोल रही हो कि मुझे लेने हैं. ठीक है, अच्छा इसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन मेरे पास है मैं यहाँ पे बता देता हूँ. दिस एंगल इज 90, दिस एंगल इज 90, दिस इज द इंफॉर्मेशन विच आई हैव. अच्छा, आई ऑल्सो नो दैट इन ट्राइंगल ए बी सी, ए बी इज इक्वल टू ए सी. इफ ए बी इज इक्वल टू ए सी, कैन आई से दैट एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी? The angles opposite to equal sides are equal. Isosceles triangle property. Base angles of isosceles triangle. And BC is common. Right? BC is common in both the triangles. So are these two triangles congruent? By which test? AAS. AAS. Angle, angle, side. Do you agree, Vedant? दो दो एंगल है और एक साइड. ठीक है, सो बाय ए एस दे विल बी कॉन्ग्रुएंट एंड देन यू कैन प्रूव दैट बी एफ इज इक्वल टू, सॉरी, सी एफ इज इक्वल टू बी ई सी पी सी पी. इजी है.
I'll give you 5 minutes to write it down. If you have written it down, okay, no problem. If you have not written it down, please write it down. Steps तुम्हें लिखने हैं reasons के साथ properly. Yes. Aditya, will you be able to write it on your own? Or you want my help? Do you want me to write it for you? You will write it? Okay, good. Aditya, please mute yourself. Yes, but see, there is one thing. Before you prove the two triangles congruent, there is no mandatory requirement that you write the parts, name of the parts in correspondence. Even if they are not in correspondence, the names, it is okay. But after you prove congruent, after you establish congruency with the correct correspondence, you must write the parts with correspondence. हाँ बोलो. यस लिखना पड़ेगा करेक्ट. यस धीर कॉमन कॉमन. आयुष आर यू राइटिंग? सॉरी सॉरी अच्छा अच्छा रॉट. हाँ मुझे रॉट सुनाई दी. आयुष कल क्या प्रॉब्लम हुआ था? रात को तुम्हारी मम्मी का मैसेज आया था कि क्या करना है. हाँ व्हाट? Yeah, but why you can't tell that you have to do this? Because I wrote clearly, na? You went outside. Your mother was telling you are not doing it. Sorry? You are going to India. No, yesterday you were going to India. ठीक है, I don't understand. Okay, I think everyone's done here. लिख लिया सब? Okay. किसकी स्कूल में MCQs आने वाले हैं? Okay, get ready for some practice. Only MCQs? Yes, sir. Are you? Sorry? Sir, बच्चे copy करते हैं ना थोड़ा उनका सिलेबस बनते हैं. अभी तो मेरे पास assertion reason नहीं है. MCQ है तो वो करते हैं practice, है ना? Okay, so this is a basic question. कुछ भी लिखना नहीं है. सबसे गुड न्यूज ये है कि कुछ भी लिखना नहीं है. नो स्टेप्स नथिंग इज रिक्वायर्ड. यू हैव टू डायरेक्टली आंसर इट. ठीक है, सो इफ यू हैव द आंसर कीप इट विथ यू अंटिल अनलेस आई कम टू यू. डू नॉट आंसर. आई विल एक्सप्लेन द क्वेश्चन. ध्यान से सुनो. ठीक है, आई थिंक ये नहीं होता वैसे. एक ठीक है बिकॉज आई फील दैट देर इज अ प्रॉब्लम. कैन नॉट हियर. नहीं रुक जाओ रुक जा मेरे भाई रुक जा. इन ट्राइंगल ए बी सी एंड पी क्यू आर इट इज गिवन दैट ए बी इज इक्वल टू ए सी. आई जस्ट मार्क इट हियर सो दैट यू डोंट हैव एनी कंफ्यूजन. ए बी इज इक्वल टू ए सी. ए बी इज इक्वल टू ए सी है तो बी और सी इक्वल होगा ना, है ना?
अच्छा एंगल सी इज इक्वल टू एंगल पी, एंगल सी और पी इक्वल है। अगर एंगल सी और पी इक्वल है तो पी और बी भी तो इक्वल होंगे क्योंकि सी और बी इक्वल है। ओके सो आई विल जस्ट गिव देम सेम सिंबल्स। ओके एंड बी इज इक्वल टू क्यू। ओके अगर बी और क्यू इक्वल है तो सी और क्यू भी इक्वल हो गए। तो एनीवेज ये दोनों इक्वल एंगल्स है बी और सी, ठीक है। और यहाँ पे पी और क्यू इक्वल एंगल्स है, मतलब विच टू साइड्स ऑफ पी क्यू आर विल बी इक्वल टू ईच अदर, क्यू आर एंड पी आर, है ना। वो दो बेस एंगल्स हो गए आइसोसेलेस ट्राइंगल के फॉर द अदर ट्राइंगल। अच्छा सो आर दीज टू ट्राइंगल्स आइसोसेलेस बट नॉट कॉन्ग्रुएंट, नीदर कॉन्ग्रुएंट नॉर आइसोसेलेस, आइसोसेलेस एंड कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट बट नॉट आइसोसेलेस। एक चीज मैं यहाँ पे चेंज करना चाहूंगा, मैं चेंज करना चाहूंगा डेलिबरेटली। यस दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू चेंज। सॉरी यू आर सेइंग ए आइसोसेलेस बट नॉट कॉन्ग्रुएंट, एवरीवन इज सेइंग ए। धीर व्हाट यू आर सेइंग, आयुष, आइसोसेलेस एंड कॉन्ग्रुएंट। अच्छा कोई सी भी बोल रहा है। ओम यू डोंट हैव एन आंसर। ओके व्हाट अबाउट प्रेरित, जेबा। ओके जस्ट जस्ट सी दिस, जस्ट सी दिस। ओके यू विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग। दे आर सेइंग एंगल, सॉरी ए बी इज इक्वल टू ए सी। लेट्स से दिस इज एक्स डिग्रीज, सो दिस इज ऑल्सो एक्स। एंड दे आर सेइंग दैट सी इज इक्वल टू पी, सो दिस इज ऑल्सो एक्स। एंड दे आर सेइंग बी इज इक्वल टू क्यू, सो दिस इज ऑल्सो एक्स। दैट मीन्स दीज एंगल्स, दीज टू एंगल्स एंड दीज टू एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर। ओके नाउ जस्ट सी आई एम गोइंग टू कंस्ट्रक्ट टू ट्राइंगल्स। ये एक ट्राइंगल है आइसोसेलेस है, दो बेस एंगल्स इक्वल है। आई वॉन्ट टू कंस्ट्रक्ट अ सिमिलर ट्राइंगल विथ सेम बेस एंगल्स। कैन आई कंस्ट्रक्ट विथ डिफरेंट साइड्स, कैन आई कंस्ट्रक्ट, यू श्योर, हाउ आर यू सो श्योर? सो इफ आई कंस्ट्रक्ट अ सेम ट्राइंगल विथ मिनिएचर वैल्यूज और विथ अ बिगर वैल्यू, व्हाट विल हैपन? बेस एंगल्स तो अभी भी सेम है, आइसोसेलेस अभी भी है, लेकिन क्या ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है? कॉन्ग्रुएंट कभी होते हैं? कॉन्ग्रुएंट ये तभी होते हैं जब उनका शेप भी सेम होता है और साइज भी सेम होती है। कॉन्ग्रुएंट फिगर्स आर हैविंग सेम शेप एंड सेम साइज। सो दिस इज द फर्स्ट ट्राइंगल ए बी सी एंड आई विल जस्ट राइट द नेम ओवर हियर, ए बी सी एंड द बेस एंगल्स आर पी एंड क्यू एंड दिस इज आर पी क्यू। ये दोनों सेम सिचुएशन जो यहाँ पे हमने हमको बताई है, बट इन रियलिटी दिस इज द केस, ठीक है। अगर हमें सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन दी है कि ए बी इज इक्वल टू ए सी, बी इज इक्वल टू पी, क्यू इज इक्वल टू सी, सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन हमें दी है तो हम ये नहीं बोल सकते कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है, बट हम ये जरूर बोल सकते हैं कि दोनों आइसोसेलेस है। आइसोसेलेस तो है ये, सो दे आर आइसोसेलेस बट नॉट कॉन्ग्रुएंट। ए इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। जिसका भी आंसर ए था वो सबका आंसर करेक्ट था। धीर इतनी खुश होने वाली बात नहीं है, आई एम श्योर तूने तुक्का मारा है। इतना सोचा तो नहीं होगा तूने, इतना सोच के बताया क्या? हाँ इसके लिए, हाँ नहीं नहीं पता है, तूने बोल दिया नहीं सर। अच्छा ओ ओके नहीं बट तू बहुत इंटेलिजेंट है। हाँ वेदांत यस व्हाट यू आर सेइंग, या दोनों का शेप सेम होता है साइज भी सेम होती तो वो कॉन्ग्रुएंट होता है।
बट यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है उससे ये नहीं समझ में आ रहा है कि दोनों कॉन्ग्रुएंट आइसोसेलेस जरूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ट्राइंगल ए बी सी एंड डी ई एफ इट इज गिवन दैट बी इज इक्वल टू ई सी इज इक्वल टू एफ इन ऑर्डर दैट ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल डी ई एफ वी हैव वॉट वी शुड हैव। मतलब इन चारों में से कौन सा ऑप्शन हम सिलेक्ट करेंगे टू मेक बोथ दीज ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट। ए बी इज इक्वल टू डी एफ, ए सी इज इक्वल टू डी ई, BC is equal to EF और एंगल A is equal to एंगल D। ओके, यहाँ पे दो लोग ने ऑलरेडी आंसर्स पता चल चुके हैं, तीन लोगों के पास आंसर्स हैं, ऑल ऑफ देम आर रेजिंग हैंड। ओके, सिंस सिंस दीज पीपल कैन नॉट हियर यू, फर्स्ट आई वुड लाइक टू नो योर आंसर्स। सो ध्यान मेरे कान में बताओ आंसर क्या है। ओके, ओम ओके धीर, अच्छा अच्छा धीर तेरे पास आता हूं मैं। वेदांत ओके ओके, आयुष ओके ओके यस, जेबा यस ओके, द करेक्ट आंसर इज बी सी इज इक्वल टू ई एफ। बट क्यों क्यों ऑप्शन नहीं देखा, क्यों ऑप्शन नहीं देखा? तू करेस्पॉन्डेंस देख ना, बी से करेस्पॉन्डिंग कौन है ई, सी से करेस्पॉन्डिंग कौन है एफ, तो ए से करेस्पॉन्डिंग कौन होगा ऑटोमेटिकली, तो ए बी शुड बी करेस्पॉन्डिंग टू डी ई ना, तो यहां पे तो डी एफ लिखा है, वैसे ही गलत है ये। ए और डी हो नहीं सकता, ऑप्शन डी कैन नॉट बी द ऑप्शन। व्हाई धीर, तूने डी बोला था। अरे यार अभी तक दिख रहा था, अभी तू पूछने लगा, जस्ट मैंने जब सर्कल किया तभी। वेदांत वेदांत तेरे पे यहाँ पे पुराने जोक मारे जा रहे हैं। ओके वेदांत, आयुष व्हाट इज योर डाउट, देन लोअर योर हैंड। अच्छा, ए इज इक्वल टू डी क्यू नहीं हो सकता धीर, अभी पता चला धीर, क्यों? नहीं, ए और डी भी करेस्पॉन्डिंग है यार, दैट इज नॉट द रीजन व्हाई दिस इज नॉट द करेक्ट आंसर। तू तुक्का ही मारता है, ये बात प्रूव हो चुकी है। इतना कॉमन सेंस भी नहीं है तेरे पास कि ये करेक्ट आंसर कभी हो ही नहीं सकता। वेदांत बता दे इसको, क्यों करेक्ट आंसर नहीं हो सकता ये, व्हाई इज डी द रॉन्ग ऑप्शन? वेदांत तेरे को नहीं सुनाई दे रहा है क्या? मैं बोल रहा हूं कि डी ऑप्शन करेक्ट क्यों नहीं है। अरे डी ऑप्शन करेक्ट क्यों नहीं है?
सॉरी, क्या देख रही है? अरे बोलना ना, क्या प्रॉब्लम? बिकॉज वी डू नॉट हैव, बिकॉज वी डू नॉट हैव, यस दैट इज द करेक्ट आंसर. वी डू नॉट हैव एनी टेस्ट विच इज नोन एज ए ए ए इन कॉन्ग्रुएंसी. ये नहीं बोलिए, वी डू नॉट हैव एनी टेस्ट ए एज ए ए ए, वी हैव ए एस और ए एस ए. सो ये बी सी इज इक्वल टू ई एफ इसलिए बिकॉज इट सैटिस्फाइज ए एस ए टेस्ट. वेदांत प्लीज म्यूट योर सेल्फ, अभी हो गया तेरा, तू जब बुलाता हूं तो तब सुनता नहीं है. तो मेरा प्रॉब्लम नहीं है ना वो वेदांत. इन ट्राइंगल ए बी सी एंड ट्राइंगल डी ई एफ इट इज गिवन दैट ए बी इज इक्वल टू डी ई एंड बी सी इज इक्वल टू ई एफ दिया हुआ है. इन ऑर्डर दैट ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल डी ई एफ वी मस्ट हैव यस आई ऑल्सो गॉट द आंसर. चल आयुष बता. ध्यान ऑप्शन बी. डू यू एग्री दैट ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर? एवरीबडी एग्रीज. बिकॉज विच टेस्ट डज इट फुलफिल? सही है ना? क्या इफ ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल एल के एम. यहां पे ड्रॉ नहीं करना, ड्रॉ नहीं करना, ठीक है? बिना ड्रॉ करे अभी करस्पॉन्डेंस को अप्लाई करना सीखो. इफ ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल एल के एम देन साइड डैश ऑफ ट्राइंगल एल के एम इज इक्वल टू साइड ए सी ऑफ ट्राइंगल ए बी सी. ओके आई ऑल्सो गॉट इट. करस्पॉन्डेंस पूछ रहे वो लोग. हाँ ए सी का जो करस्पॉन्डिंग साइड होगा वो उससे इक्वल ही होगा. तुम लोग मेरे को पर्सनली मैसेज भेज सकते हो इफ यू नो द आंसर. तुमको नहीं दिखाऊंगा ना, मैं पहले तुमसे पूछ लूंगा. मैं यू हैव टू आंसर मी इन साइन लैंग्वेज एंड यू कैन नॉट लुक एट ईच अदर. हाँ यार सही बात है. ओके आई गॉट ओके. यू ऑल आर करेक्ट, यू थ्री आर करेक्ट. व्हाट अबाउट यू? आई कांट सी यू. लेट्स सी व्हाट दीज पीपल हैव आंसर्ड. सिर्फ सिर्फ वेदांत और ध्यान ने आंसर किया है, बाकी लोग ने आंसर लिखा ही नहीं. नहीं तुमने किधर सेंड किया? व्हाट्सएप पे? अरे यार यहां पे चैट है ना उस पे करना है. अभी व्हाट्सएप कौन खोलेगा यार?
करेक्ट आंसर इज एल एम, एल एम, ऑप्शन बी. नेक्स्ट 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 नेक्स्ट. इन ट्राइंगल ए बी सी एंड पी क्यू आर, ए इज इक्वल टू आर, ओके, एंगल ए इज इक्वल टू आर. मैं यहां पे लिख देता हूं करस्पॉन्डेंस, इजी हो जाएगा ना. ए इज करस्पॉन्डिंग टू आर, बी इज करस्पॉन्डिंग टू पी, तो सी विल बी करस्पॉन्डिंग टू क्यू. सही है ना, वही तो एक बचा है. एंड ए बी इज इक्वल टू आर पी, करेक्ट, मैचेस, वेरी गुड. देन विच ऑफ विच वन ऑफ द फॉलोइंग कॉन्ग्रुएंस कंडीशंस अप्लाइज. देखो हमारे पास दो एंगल है और एक साइड है, तो डेफिनेटली दो एंगल और एक साइड है, तो आर एच एस तो हो नहीं सकता, एस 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 हो नहीं सकता, एस एस हो नहीं सकता. बचा क्या, दो एंगल और एक साइड बची है ना अपने पास, तो नहीं ऐसे ही मिल गया. जो नहीं हो सकता वो मैंने पता लगा लिया. इफ वी हैव टू एंगल्स एंड वन साइड congruent to each other or equal to each other, then the both the triangles will be congruent either by AAS or ASB. दोनों में से एक हो सकता है, AAS था ही नहीं ऑप्शन में, तो ASA is the correct answer. Vedant, what are you doing? Why do you do all that? Yes. तो फिर हमें चेक करना पड़ता कि साइड कौन सी साइड बीच में है, साइड बीच में है दोनों एंगल के या नहीं है, वो चेक करना पड़ता. अब यहाँ पे ए एंगल ए और एंगल बी है, तो उसके बीच वाली साइड ए बी होगी, ठीक है, उसके बीच वाली साइड ए बी होगी और ए बी साइड दी है आर पी से इक्वल, मतलब ये ए एस ए है. If the side is between two angles, it is ASA. If the side is not included between two angles, it is AAS. यहाँ पे already everybody is ready with the answers. I'm very happy. अच्छा धीर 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 धीर. Sorry, repeat, repeat. तू जब आंसर दे रहा है ना तेरा ऑडियो जा रहा है, तुम अनम्यूट ही रख अपने आप को और पूरा आंसर दे दे. अब तू फ्रीज हो गया. यस आयुष, ऑप्शन विच विच ऑप्शन, बिकॉज आई कैन नॉट हियर यू क्लियर. ओके करेक्ट, एवरीबॉडी टुगेदर ऑन वन टू ऑप्शन ए, ऑप्शन ए, वेरी इजी. करस्पॉन्डेंस वाला है ना सारे, इजी है ना, फुल मार्क्स लेके आना भाई, एमसीक्यू में तो एक भी मार्क्स नहीं जाना चाहिए. नहीं जाता है, नहीं जाता है, ये जो है ना तुम्हारा नोशन के ज्यादा जाता है वो गलत नोशन है, बिकॉज जल्दबाजी में जो बच्चे होते हैं ना उनके मार्क्स ज्यादा. वो तो टेक्निकल ग्लिच है, दैट इज नॉट माय प्रॉब्लम, आई एम सॉरी. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ क्राइटेरिया फॉर कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्रायंगल्स, एंड आई वुड लाइक टू आस्क, ध्यान, वन टू थ्री, एस एस ए, यस ऑप्शन सी, थैंक यू. ओके, इन फिगर ए बी इज परपेंडिकुलर टू बी ई, मतलब ये एंगल 90 डिग्री है. एफ ई इज परपेंडिकुलर टू बी ई एज वेल. बी सी इज इक्वल टू डी ई एज इट इज, ओके, बी सी इज इक्वल टू डी ई, मतलब सिर्फ यहां से यहां तक. बी सी इज इक्वल टू डी ई, ठीक है, एंड ए बी इज इक्वल टू ई एफ, ए बी इज इक्वल टू ई एफ.
देन ट्राइंगल ए बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू, ट्राइंगल ए बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू विच ट्राइंगल? ओ वेरी नाइस, ओके गॉट इट. बिकॉज सी यू कैनॉट प्रूव इट कॉन्ग्रुएंट विद द गिवन इन्फॉर्मेशन, यू हैव टू डू समथिंग. जो हम लोग कल करते थे बहुत, दो तीन बार किया था यार, याद है, एडिंग समथिंग टू बोथ द साइड्स. कैन एनी वन टेल मी, बिकॉज आई एम लिसनिंग टू यू, दीज पीपल आर नॉट. यू कैन ट्राई बट फर्स्ट आंसर माई क्वेश्चन. एडिंग विच पार्ट टू विच टू पार्ट विल क्रिएट द कॉन्ग्रुएंस, एंड ऑल्सो टेल मी द टेस्ट ऑफ कॉन्ग्रुएंस. दोनों ट्राइंगल में कुछ एक कॉमन पार्ट है जो दोनों साइड में ऐड करेंगे. या कैन यू टेल मी, कैन यू टेल मी हाउ टू प्रूव देम कॉन्ग्रुएंट? वेदांत अभी शांत क्यों हो गया तू? जब एक्चुअल क्वेश्चन आता है तब तू शांत हो जाता है. यस वेदांत, क्या हो गया बताओ यार, कैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे दोनों को? ए बी डी और जो दूसरा ट्राइंगल है उसका नाम तो बता दे, दूसरे ट्राइंगल का. ए बी डी है, ध्यान से सुन. हाँ बोलो. यू आर करेक्ट, योर ऑप्शन इज करेक्ट. कैन यू गाइस टेल, ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर राइट? कैन यू टेल वॉट पार्ट यू विल एड टू विच टू पार्ट टू मेक द टू ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट एंड विच टेस्ट यू विल यूज? विच कॉमन पार्ट यू विल एड टू बोथ द साइड्स एंड टू विद हुम यू विल एड दिस कॉमन पार्ट? यस सी डी. सी डी को किसके साथ ऐड करोगे तुम? यस करेक्ट. बी सी विल बी, बी सी एंड ई डी विल बी इक्वल एंड यू ऐड सी डी टू बोथ द साइड सो दैट यू गेट बी डी इज इक्वल टू सी ई एंड देन द बोथ बोथ द ट्राइंगल्स विल बिकम कॉन्ग्रुएंट बाय विच टेस्ट? ऐसे लोगों के लिए एमसीक्यू गलत हो जाए. Why did you say RHS first? Because you saw right angle. First, when you see RH, when you say RHS, na confirm whether the two triangles are right angle or not. Yes, these two are right angle. Then confirm their hypotenuse are equal or not. Is the hypotenuse equal? Where is the hypotenuse? Just opposite to the right angle. Are AD and FC equal? No, they are not given. Have they given equal? Are you going to use RHS? तू अगर इसमें मार्क्स गए ना तेरे, I'll be really mad at you. Equally है, equally है. अरे हमारे फोर्थी मार्क्स में एमसी एग्जामिनेशन में बहुत मार्क्स, फोर्थी मार्क्स दोनों चार से ज्यादा रैंक हैं. हाँ. एलजेब्रा में वो 5 मार्क्स. कितने चैप्टर आ रहे हैं इस बार? 7. इनफ है, आराम से हो जाए. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. अच्छा प्रैक्टिस हो रहा है दोनों का बट आई एम नॉट हैप्पी विद सम ऑफ द रॉन्ग आंसर्स. ए सी इज बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी ए डी. ए सी इज बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी ए डी. कैन एनी वन टेल मी विच एंगल इज इक्वल टू विच एंगल? आई वॉन्ट द नेम इन 3 लेटर्स. जेबा नो. AC is bisector of angle BAD. AC is bisector of angle BAD. AC is bisector of angle BAD. You have to tell me which angle is equal to which angle. Zeba will tell me first. AC is the angle bisector of BAD.
BAD पूरा एंगल है ना, उसको AC डिवाइड कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है दो इक्वल पार्ट्स में। तो कौन से दो इक्वल पार्ट है, एंगल्स कौन से इक्वल है? नहीं बेटा, जो एंगल बोल रहे हो ना तुम, वो मिडल में आना चाहिए। CDA तो ये वाला एंगल हो गया, CDA। एग्जैक्टली CAD। CAD इज इक्वल टू विच एंगल? BAC। CBA नहीं, CAB या फिर BAC, ठीक है? ये दोनों एंगल इक्वल। अच्छा, ये दोनों एंगल इक्वल है एक दूसरे से, ये दोनों 90 है दिया हुआ है, ठीक है? आर दीज टू ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट, पहले ये बताओ बाय विच टेस्ट। श्योर श्योर, AAS। ओके, कैन यू टेल मी CD विल बी इक्वल टू हाउ मच? सॉरी, नो, CD, दे आर आस्किंग अबाउट CD। प्रेरित, प्रेरित, कैन यू फाइंड BC समहाउ बाय? इट्स नॉट एन आइसोसेलेस ट्रायंगल। एनी वन नोज हाउ टू फाइंड BC? यस ध्यान, हेलो ध्यान, यू आर करेक्ट, एब्सोल्यूटली करेक्ट, बट हाउ डिड यू फाइंड BC? तो बताओ ना कैसे लिखूं, और कौन सी थ्योरम यूज कर रहे हो तुम? वेरी गुड, सो यू मीन के AC स्क्वायर इज इक्वल टू AB स्क्वायर प्लस BC स्क्वायर, राइट? द स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेनियस इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द अदर टू साइड्स, सो 5 स्क्वायर इज इक्वल टू 3 स्क्वायर प्लस BC स्क्वायर, सो BC स्क्वायर इज इक्वल टू 25 माइनस 9, सो BC स्क्वायर इज इक्वल टू 16, सो BC इज इक्वल टू 4 सेंटीमीटर। अच्छा, अगर BC 4 है तो CD कितना होगा? 4 सेंटीमीटर। वाई? CPS, सॉरी CPCT, CPST सिमिलैरिटी में होता है। CD, हाँ, करस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ सिमिलर ट्राइंगल्स। नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर CD इज इक्वल टू BC, CPCT। ठीक है, एवरी वन ओके विद दिस? अच्छा क्वेश्चन था ये, वी आर डन। हेरॉन्स फॉर्मूला, हाँ, यू वांट टू डू मोर क्वेश्चंस? डाउट है? हाँ प्लीज। अरे तू 10 पूछ, अभी अपने पास बहुत टाइम है, वी आर गोइंग टू सॉल्व सम डाउट्स। यस, भेजना प्लीज, सिलेबस सिलेबस और डेट्स और जो भी है सब भेजना। मेरे को एक बात बता, मैथ्स में क्या बचा है ओम तेरे साथ? बस उतना ही है और कुछ नहीं है भाई, नहीं तो पूरा मैथ्स का सिलेबस खत्म हो जाएगा। वी आर ऑलरेडी ऑन 7th चैप्टर। नहीं, स्टैटिस्टिक्स बहुत बड़ा चैप्टर है, इट इज अ ह्यूज चैप्टर। आई हैव माय वीडियोस रेडी ऑलरेडी, इट्स अ ह्यूज चैप्टर। साइंस में कुछ बचा है क्या तुम्हारा? नहीं, आ रहा है ग्रेविटेशन में? यस वेदांत, यू आर सेइंग समथिंग? ग्रेविटेशन वाला चैप्टर कब है एग्जाम तुम्हारी? सर
नॉट पॉसिबल, आई विल सेंड यू द वीडियो. तो इसमें बहुत सारे चैप्टर्स टॉपिक्स नहीं है ग्रेविटेशन कुछ भी नहीं, सिर्फ इनिशियल ग्रेविटेशन. दैट इज आल्सो वेरी नाइस, वेरी इम्पोर्टेंट. यस प्लीज. अच्छा उसमें है क्या? ओके कूल, आई विल टेक इट आउट, आई विल टेक इट आउट. आई थिंक आई हैव इट ऑलरेडी. फर्स्ट एक्सरसाइज में है, सेकंड में. एक मिनट रुक जाना. हाँ 7B. सेकंड वाला, ये वाला डाउट है. हाँ डाउट है क्या है क्वेश्चन? इन अ ट्राइंगल ABC, बाकी सब लोग प्लीज नोट कर लो, ये दूसरों के डाउट्स है, तुम्हें भी आएंगे जब तुम सॉल्व करोगे, तो बेटर यू नोट इट राइट नाउ. ईजी थे ना उसके? ओके. मैंने सारे डाउट्स ऑलरेडी, उसका वीडियो भी बनाया है लास्ट ईयर, सॉल्व किए थे सबके लिए, बट फिर से मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूंगा, बिकॉज कुछ भी डाउट है तो अभी हम लोग वी कैन डिस्कस. इन अ ट्राइंगल ABC, इट इज गिवन दैट AB इज इक्वल टू AC एंड द बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल B एंड C इंटरसेक्ट एट O. इफ M इज अ पॉइंट ऑन BO प्रोड्यूस्ड, प्रूव दैट एंगल MOC इज इक्वल टू एंगल ABC. ओके, सो इसका पहले फिगर बनाना पड़ेगा. ठीक है, सो आई विल जस्ट शो यू द फिगर. यू आर नोटिंग डाउन द क्वेश्चन? आर यू नोटिंग डाउन द क्वेश्चन? देर इज नो नीड, बिकॉज इट्स देयर इन द PDF, राइट? सो आई विल जस्ट, you just write exercise 7B, question number 2. Sneha, can you confirm it is the same question? Same na? Haan. So you can confirm that. Triangle draw kar lo please. Yes. Sorry? मैंने बोला ना ये सब doubt solved है already, video भी बन चुके हैं. हाँ लास्ट ईयर भी बच्चों के यही डाउट, तो आई विल एक्सप्लेन यू ऑन द बेसिस ऑफ सेम थिंग. ठीक है? हाँ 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 ड्रॉ कर. हाँ क्या बोल रहे हो? नहीं कल, अच्छा कल के लेक्चर का, हाँ लिया था मैंने, मैंने ग्रुप में भी डाला है. बताता हूँ, उसने मुझे ऐसा रोक दिया, ऐसे मैं रोका हूँ. ओके थैंक यू. एक मिनट कुछ ओके. सो एक ट्राइंगल है ABC और AB और AC इक्वल है इसमें, ठीक है, एंड द बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल B एंड C इंटरसेक्ट एट O. ठीक है. अच्छा टेल मी वन थिंग स्नेहा, इफ AB इज इक्वल टू AC देन व्हाट यू कैन से अबाउट एंगल B एंड एंगल C? विल दे बी इक्वल? एंगल्स ऑपोजिट टू इक्वल साइड्स आर इक्वल. ओके अच्छा. Now OB and OC are the bisectors of angle B and angle C. So अगर ये दोनों एंगल इक्वल है तो उनके हाफ भी तो इक्वल होंगे ना, होंगे कि नहीं होंगे? Means what I am asking is, this is x, this is x, then this will also be x and this will also be x. Do you agree with that? मतलब वो दो छोटे छोटे दो एंगल बन रहे हैं, वो भी आपस में इक्वल है, मतलब वो छोटे चार एंगल सब इक्वल है. ओके एम इज अ पॉइंट ऑन BO प्रोड्यूस्ड, प्रूव दैट एंगल MOC इज इक्वल टू एंगल ABC. एंगल MOC और एंगल ABC इक्वल है, ये तुम्हें प्रूव करना है. एंगल MOC और एंगल ABC इक्वल है, बहुत इजी है, बहुत इजी है. अच्छा नोटिस दिस, नोटिस दिस एवरीवन. वेदांत, ओम, अभी, व्हाई इज योर कैम ऑफ? कैम ऑन करके ध्यान से सुनो मेरे को.
मैं ये जो बोल रहा हूं इसको एक्नॉलेज करो. डू यू सी दैट एंगल एम ओ सी ओवर हियर इज द एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्राइंगल ए बी सी, सॉरी ओ बी सी. ट्राइंगल ओ बी सी का एक्सटीरियर एंगल है ना, वो एक्सटीरियर एंगल पता है ना क्या होता है, ट्राइंगल की किसी भी एक साइड को प्रोड्यूस करके एक्सटीरियर एंगल बनता है. सो एंगल एम ओ सी विल बी इक्वल टू द सम ऑफ टू ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स, दैट इज एक्स प्लस एक्स, दैट इज 2x. अच्छा, कैन एनी वन टेल मी हाउ मच इज एंगल ए बी सी? हो गया प्रूफ, एम ओ सी इज इक्वल टू ए बी सी. इजी था, बट खुद से लिख पाओगे या फिर अभी लिखोगे? अगर तुम्हें अभी लिखना है सो आई हैव इट रिटन प्रॉपरली विथ यू, गिवन टू प्रूफ, प्रूफ के साथ. यू इफ यू वॉन्ट आई कैन शो इट टू यू प्रॉपरली, सो यू कैन. सॉरी, नहीं तुम्हें स्टेप्स के साथ चाहिए ना. ये वाला पूरा देख लो, मैं ये रीड करके बता दूं. गिवन में क्या है, ट्राइंगल ए बी सी है जिसमें ए बी और ए सी इक्वल है. यू हैव द डायग्राम विथ यू ऑलरेडी, राइट? ओ बी एंड ओ सी आर द बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल ए बी सी एंड ए सी बी. यू हैव टू प्रूव दैट एंगल एम ओ सी इज इक्वल टू एंगल ए बी सी. अच्छा, ट्राइंगल ओ बी सी में ओ बी सी प्लस ओ सी बी इज इक्वल टू एंगल एम ओ सी, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, राइट? ओ बी सी कितना है, हाफ ऑफ एंगल ए बी सी. ओ सी बी कितना है, हाफ ऑफ एंगल ए सी बी. वाई? बिकॉज ओ बी एंड ओ सी आर द बाइसेक्टर्स, राइट? अच्छा, हाफ ऑफ एंगल ए बी सी प्लस हाफ ऑफ एंगल ए सी बी कितना होता है, एम ओ सी, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी. बट ए बी सी तो ए सी बी से इक्वल है, क्यों? आइसोसेलेस ट्राइंगल प्रॉपर्टी, आइसोसेलेस ट्राइंगल प्रॉपर्टी, एंगल्स ऑपोजिट टू इक्वल साइड्स आर इक्वल. अच्छा, सो मैं ये ए सी बी को ए बी सी लिख सकता हूँ. सो हाफ ऑफ ए बी सी प्लस हाफ ऑफ ए बी सी इज एम ओ सी. ये मैंने एक्स जो लेके किया ना, सो दिस इज विदाउट एक्स, बट एक्स वाली मेथड ज्यादा इजी है, इट्स इजियर टू एक्सप्लेन एज वेल एज राइट. सो यूज एक्स वाली मेथड, नो प्रॉब्लम. ठीक है, सो दिस इज एंगल ए बी सी इज इक्वल टू एंगल एम ओ सी, प्रूव्ड. समझ में आया कैसे लिखना है इसको? आई एम नॉट श्योर वेदर इट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू टू राइट दिस वे इन एम सी क्यू वाला पैटर्न, बट यू शुड नो हाउ टू राइट, बिकॉज मैं जो टेस्ट कल लेने वाला हूं उसमें तो लिखना पड़ेगा तुम्हें. याद मत दिलाऊं, व्हाट डू यू मीन बाय? अच्छा, और एक गुड न्यूज दे रहा हूं. धीर, धीर गायब हो गया, छोड़ो नहीं रुको. प्रेरित, स्नेहा, यू आर लकी चिल्ड्रन. प्रेरित, स्नेहा, गार्गी एंड जेबा, यू फोर आर वेरी लकी चिल्ड्रन. यू हैव टू कम टुमारो ऑफलाइन एंड राइट द टेस्ट ऑफलाइन, और आओ ऑफलाइन. ऑनलाइन तो हमें बोर होता है, ऑनलाइन तो हमको मजा नहीं आता है, कल ऑफलाइन, ऑफलाइन आके लिखोगे तुम टेस्ट. और कल नहीं आए तो मैं टेस्ट नहीं एक्सेप्ट करूंगा. हाँ, मैं तेरे पापा से बात करूंगा, तेरे फंक्शन हो या तेरी खुद की शादी भी क्यों ना हो, तेरे को मैं यहाँ पे बुला के पेपर लिखवा के फिर भेजूंगा. तेरी जो भी विदाई सेरेमनी होनी होगी ना, उसके लिए भेजूंगा तेरे को. ओके, नेक्स्ट डाउट. थर्ड, थर्ड नहीं है, था किसी को, फोर्थ भी नहीं है, फिफ्थ. ये देखो ऐसे अलग अलग करके किया. सेवेंथ, मैंने इसके वीडियो भी बना के रखे हैं क्योंकि ये लास्ट ईयर बच्चों को डाउट थे इसमें. हाँ श्योर, भेज दूंगा. अच्छा, मतलब तू जब होमवर्क करेगा तो पहले ही छाप लेगा ऐसा? कितना कमीना बच्चा है ये वीडियो आज मैं डिलीट करूंगा यूट्यूब से. हाँ तो फिर, हाँ बोलो. हाँ होने दो ना, देखते हैं ना इसमें क्या दिया है. फर्स्ट एक्सरसाइज में हो सकता है कुछ और दिया हो, मे बी डायग्राम से.
सेवेंथ क्वेश्चन में डाउट है स्नेहा को, दैट इज योर सेकंड डाउट राइट, आउट ऑफ फाइव दिस इज द सेकंड डाउट राइट। ओके आगे और भी डाउट्स है, लेट्स डू इट क्विकली। यू कैन सी द डायग्राम एज वेल एज द क्वेश्चन ऑन द स्क्रीन राइट। इन ट्राइंगल पी क्यू आर, पी क्यू इज इक्वल टू क्यू आर, एल एम एंड एन आर द मिड पॉइंट्स ऑफ द साइड पी क्यू क्यू आर एंड आर पी, प्रूव दैट एल एन इज इक्वल टू एम एन। एल एन इज इक्वल टू एम एन, ये गलत है, ये एल एम इज इक्वल टू एम एन होना चाहिए, मैंने वहां पे करेक्ट भी किया है, देन यू विल बी एबल टू प्रूव। एल एन नहीं है, क्वेश्चन गलत है, एल एन की जगह एल एम करो, बट वो गलत है डायग्राम। जो भी है यहाँ पे प्लीज चेंज करो क्वेश्चन में, दिस इज एक्सरसाइज 7B क्वेश्चन नंबर 7, एल एन इज इक्वल टू एम एन नहीं है, एल एम इज इक्वल टू एम एन है। और जो साइड में डायग्राम दिया है ना वो एज इट इज बना के रख दो, एंड देन यू कैन प्रूव इट इजीली। मे बी दैट वॉज द डाउट ना, दैट्स वाई द डाउट केम, बिकॉज ऑफ दिस प्रिंटिंग एरर एल एन की वजह से, बिकॉज एल एम इज इक्वल टू एम एन तो ईजी है, सीपीसीटी से हो जाता है। नहीं समझा, दो छोटे ट्राइंगल दिख रहे एल क्यू एम और एन आर एम, आर दे कॉन्ग्रुएंट? देखो देखो तुम्हें डाउट है तुम देखो। है ना, आर दे कॉन्ग्रुएंट एल क्यू एम एंड एन आर एम बाय एस एस राइट। दो बेस क्यू एम और एम आर इक्वल है, और एल क्यू और एन आर इक्वल है, और बीच वाला एंगल क्यू और आर इक्वल है, तो हो गया ये कॉन्ग्रुएंट है, एंड देन बाय सी पी सी टी एल एम इज इक्वल टू एन एम एम एन। कैसे हो सकता है, वो मैंने भी फिगर आउट किया था लास्ट ईयर। सॉरी नहीं था उसका, नहीं था। व्हेन इज योर, अच्छा कल दिया क्या तुम लोग, वियर्ड ना। और है दोनों डीएवी, और डीएवी है ना नाम, तो एक ही स्कूल है ना, एक ही मतलब एक ही एडमिनिस्ट्रेशन है ना, तो फिर ऐसा अलग क्यों किया? वो टेढ़ा है बिकॉज ये जो दिस शुड बी इन द मिडल ऑफ द रूम, इट इज ऑन दैट कॉर्नर एंड दिस इज इन द मिडल ऑफ द रूम, इफ आई कीप इट हियर देन दिस गोज आउट ऑफ हियर। हाँ वो इसीलिए, बिकॉज व्हेन आई टिल्ट इट ना लाइक दिस इट गोज टेढ़ा। किस क्लास में? हाँ है, और इधर भी है बाजू में, हर जगह है। हाँ ये क्लास है, क्लासरूम है जो मैं बंद रखता हूँ, यू कैन गो एंड चेक इट आउट टुडे, इट्स अ बिग क्लासरूम लाइक दिस सेम लाइक दिस। बच्चे नहीं है, शटर बंद है बाहर से, जा सकते हैं। शी जस्ट नीड्स टू आर्ग्यू, उसको सिर्फ आर्ग्यू करने का। यस नेक्स्ट डाउट प्लीज। सॉरी बताता हूँ बाद में। हाँ ऐसे सिमिलर है, बहुत सारे क्वेश्चन सिमिलर। नहीं एक्सरसाइज कही है ये, सिमिलर है ना वैसे। ओके वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट डाउट बताओ। 16 डाउट नहीं था किसी का, कैसे हो गया तेरे को डाउट? देखना पड़ेगा किस बात के लिए। थैंक यू।
ओके, सही बात है। हाँ, अभी अभी देखो, बच्चों को डाउट आता है तो मैं ये तो नहीं बोल सकता कि बाहर में जाओ, मैं नहीं सॉल्व करूंगा डाउट। करना तो पड़ता है ना यार। मैं ये तो नहीं बोल सकता मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारा डाउट तुम्हारा प्रॉब्लम। सर 10 सितंबर को क्लास होगा, 10 सितंबर गणपति है ना उस दिन? को किस बात की टेस्ट? टेस्ट डे है, टेस्ट फ्राइडे टेस्ट? नहीं, टेस्ट भी नहीं होगा भाई। वी लिव इन महाराष्ट्र, वी हैव टू डे नहीं, मैं नहीं रखता, बट आई वी हैव टू रिस्पेक्ट ना। अगर किसी के घर पे गणपति होता है तो दे हैव अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज सुबह से पूजा होती है एंड देन एवरीबडी हैज टू इन्वॉल्व। ऐसे नहीं एक बच्चा घर पढ़ाई कर रहा है और पूरा फैमिली बाहर है। मैंने ऐसा करवाया हुआ है और मुझे खुद फिर बुरा फील होता है कि दैट इज नॉट हाउ यू शुड स्टडी, बाय सेक्रीफाइसिंग योर फैमिली लाइफ एंड योर कल्चर। तो उस दिन छुट्टी हो गई है ना। नहीं कुछ नहीं, नहीं बताऊं, नहीं बताऊंगा, क्या कर लोगी? अच्छा, ये लोग तुमको सुन नहीं पा रहे हैं, ये लोग तुमको सुन नहीं पा रहे हैं, वो लोग बार बार पूछ रहे हैं, ये लोग क्या बोल रहे हैं, ये लोग क्या बोल रहे हैं, और मैं बता नहीं रहा हूँ। स्वप्ना जोक है। हाई फाई, हाई फाई, हाई फाई, हाई फाई गाइस, हाई फाई। क्या हाँ, तो हाँ ठीक है, तो व्हाट्स अ बिग डील, व्हाट यू गोना डू मैन? हाँ निकालो ना, तो वही बोल रहा हूँ, तू नहीं निकाल पाएगा इसलिए मैंने बता दिया। यस हाँ बेटा, हो गया बेटा, हो गया, बस करो, हो गया हाई फाई। बच्चा है क्या तू? प्रूव दैट मीडियन फ्रॉम द वर्टेक्स ऑफ एन आइसोसेलेस ट्राइंगल इज द बाइसेक्टर ऑफ द वर्टिकल एंगल। बहुत ईजी है। इसका मतलब मैं बताता हूँ तेरे को, इसका मतलब मैं बताता हूँ, डोंट वरी। रुकना, तेरे को बस एक चीज बोलना बाकी रहेगी, मेरी माँ। रुकना, मेरी माँ। मे बी दे डोंट नो द जोक। ओके, सो दिस इज एन आइसोसेलेस ट्राइंगल ए बी सी एंड एडी इज अ मीडियन। उसने क्या बोला है क्वेश्चन में? प्रूव दैट द मीडियन फ्रॉम द वर्टेक्स ऑफ एन आइसोसेलेस ट्राइंगल। मीडियन फ्रॉम द वर्टेक्स ऑफ एन आइसोसेलेस ट्राइंगल। स्नेहा, कैन यू टेल मी व्हाट इज अ मीडियन? मिड पॉइंट पे जाके जो कट टच करता है, राइट? सो बीडी इज इक्वल टू डी सी, यू एग्री? नहीं, मिड पॉइंट थ्योरम अलग है, क्वाड्रिलेटरल्स में पढ़ेंगे। अच्छा, दिस इज एन आइसोसेलेस ट्राइंगल, डू यू एग्री? इट्स गिवन इन द क्वेश्चन, इट्स एन आइसोसेलेस ट्राइंगल, सो दिस एंगल हैज टू बी इक्वल टू दिस एंगल, सॉरी दिस साइड हैज टू बी इक्वल टू दिस साइड एंड बी डी इज इक्वल टू डी सी, ये भी है। तो तुम्हें प्रूव करना है कि इसमें ये जो मीडियन है ना, इट इज ऑल्सो द बाइसेक्टर ऑफ द वर्टिकल एंगल, मतलब एंगल बी ए डी और एंगल सी ए डी इक्वल है। नहीं, जिस वर्टेक्स से मीडियन ड्रॉ कर रहे हो उस वर्टेक्स पे ये मीडियन बाइसेक्ट भी करता है। आपका डाउट क्लियर हो गया? एक मिनट, मीडियन फ्रॉम द वर्टेक्स बाइसेक्टर ऑफ वर्टिकल एंगल, वर्टेक्स इज द वर्टिकल एंगल,
ठीक है, हो जाएगा ना, प्रूफ तो हो जाएगा ना। ओके ग्रेट, अब बताओ नेक्स्ट डाउट। पंद्रह, ओ ये 15, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो वेरी नाइस क्वेश्चन यार। हाँ है ना, बहुत सारी आईसीएसई में भी है, बहुत सारी बुक्स में सेम क्वेश्चन। अच्छा, पी क्यू आर इक्विलैटरल है, प्लीज लुक हियर, पी क्यू आर इक्विलैटरल है, तो ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल होगी कि नहीं होगी? अच्छा, व्हाट अबाउट दिस, दिस विल बी हाउ मच, 60, दिस विल बी हाउ मच, 60, एंड दिस विल बी हाउ मच, 60, ठीक है। अच्छा, क्यू आर एस टी एक्स स्क्वेयर है, क्यू आर एस टी मतलब क्यू आर विल बी इक्वल टू क्यू टी विल बी इक्वल टू आर एस विल बी इक्वल टू टी एस, सही है ना, स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती है, इक्विलैटरल ट्रायंगल की सारी साइड्स इक्वल है, मतलब इक्विलैटरल ट्रायंगल और स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल है, मतलब क्यू आर पी क्यू क्यू आर पी आर क्यू टी टी एस आर एस सब इक्वल है। अच्छा, व्हाट अबाउट दिस एंगल, सब 90, ठीक है, प्रूव दैट पी टी इज इक्वल टू पी एस, पी टी इज इक्वल टू पी एस, हो गया प्रूफ? नहीं, बताऊं कैसे? कैन यू, आई जस्ट जूम इन, पी टी इज इक्वल टू पी एस प्रूफ करना है ना तुमको, प्लीज लुक हियर, कैन यू सी दिस ट्राइंगल PQ T, डू यू थिंक दैट पी क्यू टी इज कॉन्ग्रुएंट टू पी आर एस? आई विल आस्क यू अबाउट द टेस्ट, ओके, प्रेरित डू यू एग्री, गार्गी डू यू एग्री, जेबा डू यू एग्री, आर दीज टू ट्राइंगल्स विच आई एम मेकिंग राइट नाउ, ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आर दीज टू ट्राइंगल्स टू वर्टिकल येलो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर, इफ येस बाय विच टेस्ट, बाय विच टेस्ट? गलत है, ए एस ए नहीं है, ऐसे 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 ऐसे, क्यू टी इज इक्वल टू आर एस, पी क्यू इज इक्वल टू पी आर, एंड एंगल पी क्यू टी इज इक्वल टू एंगल पी आर एस, कैन एनी वन टेल मी हाउ मच इज एंगल पी क्यू टी एंड पी आर एस? 150, 60 प्लस 90, डू यू सी दैट, 60 एंड 90, डू यू सी दैट? तो ये कॉन्ग्रुएंट है ना बाय एस एस, तो सी पी सी टी से हम बोल सकते हैं ना कि पी टी इज इक्वल टू पी एस, बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते है? हो गया, और क्या है, और क्या प्रूव करना है, एंगल पी एस आर इज 15 डिग्री, पी एस आर इस 15, नहीं तो हो गया, कोई है ही नहीं इसमें डाउट, पी एस आर दिख रहा है तुम्हें एंगल, ये देखो, ये देखो, ये दो एंगल, ये दो एंगल इक्वल हो गए कि नहीं, तुम बताओ क्यों? एंगल आर पी एस और आर एस पी इक्वल होंगे, वाई आर पी इज इक्वल टू आर एस, सो आइसोसेलेस ट्राइंगल प्रॉपर्टी, तो वो दो एंगल भी इक्वल होंगे, तो ये 150 है, तो वो दोनों x ले लो, 150 प्लस x इज 180, एंगल सम प्रॉपर्टी, सो 2x इज इक्वल टू 30, x इज इक्वल टू 15, इजी, बहुत इजी, अच्छा क्वेश्चन है। एनीथिंग एल्स? यस, 17, 7C, अच्छा, ओ हेलो, यस हेलो, या बट राइट नाउ आई एम इन लेक्चर, सो इन द मॉर्निंग, टुमारो मॉर्निंग एट अराउंड 10 o'clock,
No, my lecture is going on. I am in lecture right now, and my lecture will go on till 9 o'clock. So I cannot connect in the second half, in the first half only. I know, I know. You can call me again, or you can message me on this number, whatever time is suitable on whichever day. You know, I'm live on I'm recording, and I'm yeah, that's why. Yeah, that's why. All right, okay. Seven C, yes, ma'am. Four. Yeah, okay, ma'am. अरे मैं बोलता हूँ यार, मैम, उसमें प्रॉब्लम क्या है तुमको? यस यस सर. हाँ जी, अच्छा. गुड, ओके. यस, आयुष, यू वांट टू से समथिंग? क्वेश्चन व्हाट? दिस वन वी हैव सॉल्व दिस क्वेश्चन इन लाइव क्लास यस्टरडे. यस्टरडे वी हैड सॉल्व दिस क्वेश्चन, द लास्ट क्वेश्चन ना ऑफ यस्टरडेज क्लास. नो नो, नॉट वॉच्ड बेटा, मैंने लाइव क्लास में सिखाया था. तो What did you not get? Tell me. Full proof you did not get. Full proof. Or any step in between. I have explained it, Baba. I have explained it already. If you can ask me to the point question, I can actually help you. This is already done. Why are you wasting my time? Everyone's time. Everyone. Somebody wants a doubt on the other question, yaar. Which I have not discussed till now. क्यों ऐसा कर रहा है आयुष? जो किया हुआ क्वेश्चन है, जो रिकॉर्डेड है, जिसका ऑलरेडी हमने डिस्कशन कर चुके हैं, अब मैं वापस वही क्वेश्चन तेरे को बताऊं? अच्छा, वो भी बताऊंगा तेरे को, लेकिन तू डाउट भी क्लियर नहीं पूछ रहा है. पूरा क्वेश्चन नहीं आया मेरे को, ऐसा मत पूछना. मैंने कभी डाउट नहीं क्लियर करूंगा. आई एम टेलिंग टू ऑल ऑफ यू, यू शुड नॉट फील बैड. यू शुड आस्क मी टू द पॉइंट कि मेरे को ये नहीं समझा कि ये क्या. जैसे तुमने पूछा वर्टेक्स एंगल, वर्टिकल, तो दैट वॉज टू द पॉइंट क्वेश्चन. आई ऑलवेज वॉन्ट टू द पॉइंट क्वेश्चन, एंड पर्टिकुलरली इन दोज क्वेश्चंस विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. यू शुड आस्क मी सर, ये थर्ड स्टेप में मेरे को डाउट, तो आई कैन एक्सप्लेन. हाँ, ये देखा ऐसे किया है. ये जो क्वेश्चन तुम पूछ रहे हो ना कि मेरे को पूरा क्वेश्चन नहीं समझा, दिस इज सिंपली योर केयरलेसनेस, एंड यू वॉन्ट टू जस्ट गेट गेट अवे विथ इट कि खत्म करो यार जल्दी, पूरा समझा दो. नहीं, वो नहीं कर सकता हूं मैं, आई एम सॉरी. ठीक है, वेन यू आर रेडी विथ योर स्पेसिफिक डाउट, आई कैन यू कैन आस्क मी द क्वेश्चन. अदरवाइज द होल प्रूफ इज ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड विथ यू. Yes, which question you said? If perpendiculars from any point within an angle on its arm are congruent, prove that it lies on the bisector of that angle. So you did not understand the meaning of this question, है ना? If I draw the figure and explain you the meaning, you will be able to solve. I am not going to solve it, but I am going to draw the diagram for you. Will it be okay? Don't. See, first look, we have 8 minutes to go and we can do this. Suppose this is an angle. क्या है ये? एक एंगल है, ठीक है? ओके. अब मैं ये एंगल के दोनों आर्म्स के ऊपर, इफ परपेंडिकुलर फ्रॉम एनी पॉइंट विद इन एन एंगल ऑन इट्स आर्म्स, ओके, ये एंगल के ऊपर एक मैं पॉइंट लेता हूं यहां पे, ठीक है?
और यहां से मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं यहां पे इस आर्म के ऊपर। सपोज ये एंगल है लेट्स से ए, सपोज थर्ड क्वेश्चन चल रहा है, थर्ड नहीं फोर्थ, थर्ड है नहीं फोर्थ है, फोर्थ फोर्थ क्वेश्चन चल रहा है। व्हाई इज दिस, सो ये है ए, ये है बी और ये है सी। अच्छा ये पॉइंट है पी, और पी से बी सी के ऊपर मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉप किया और इसको नाम दे देंगे क्यू, और पी से ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो इसको नाम दे देंगे हम लोग आर। पी से बी सी के ऊपर परपेंडिकुलर पी क्यू, और पी से ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर ए आर। और ये लोग बोल रहे हैं कि दोनों परपेंडिकुलर इक्वल है, बोथ द परपेंडिकुलर्स आर इक्वल। See what they have said in the question. If perpendiculars from any point within an angle on its arms are congruent, एक एंगल है, उसके अंदर एक पॉइंट है। पॉइंट कौन सा लिया हमने? P। P से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया दोनों आर्म्स के ऊपर, बी सी के ऊपर और ए बी के ऊपर, एंड दीज परपेंडिकुलर्स आर इक्वल। ठीक है, देन प्रूव दैट इट मतलब क्या? कैन यू टेल मी नाउ स्नेहा, व्हाट डू यू मीन बाय इट? इट मतलब द पॉइंट, इट मतलब द पॉइंट पी लाइज ऑन द बाइसेक्टर ऑफ दैट एंगल। मतलब अगर मैं इस एंगल का बाइसेक्टर बनाऊंगा तो ये पॉइंट पी उस बाइसेक्टर पे लाई करेगा। तो हमें प्रूव क्या करना है कि ये जो मैंने लाइन ड्रॉ की है ना अभी, दैट इज बीपी, बीपी इज बाइसेक्टर ऑफ एंगल एबीसी। मतलब मुझे प्रूव करना है, टू प्रूव, टू प्रूव एंगल आर बी पी इज इक्वल टू एंगल क्यू बी पी, दिस इज वॉट आई हैव टू प्रूव। गिवन में क्या लिखोगे स्नेहा बताओ? पी आर इज परपेंडिकुलर टू ए बी, पी क्यू इज परपेंडिकुलर टू बी सी, पी आर इज इक्वल टू पी क्यू, बस। और ये प्रूव करना है, कैसे करोगे? कौन से दो ट्राइंगल लोगे? वेरी गुड, आर दे कॉन्ग्रुएंट? आर बी पी एंड क्यू बी पी आर दे कॉन्ग्रुएंट बाय विच टेस्ट? नो, यू हैव टू आंसर। अभी पूरा कॉन्ग्रुएंसी चैप्टर होने के बाद इफ यू कैन नॉट आइडेंटिफाई बाय विच टेस्ट दे आर कॉन्ग्रुएंट, देन इट इज अ फेलियर फॉर मी एंड यू। कैन एनी वन ऑफ यू? या ओम? नो। स्नेहा इज सेलिंग आर एच एस, डू यू एग्री? आर दे कॉन्ग्रुएंट बाय आर एच एस? डू यू एग्री? डू यू एग्री? स्नेहा इज सेइंग दे आर कॉन्ग्रुएंट बाय आर एच एस एंड शी इज राइट। They are congruent by RHS because they both have a right angle. One side is equal in both of them, and one side is common, which is the hypotenuse. So they are congruent by RHS. So by CPCT, you can say that this angle is equal to this angle. RBP is equal to QBP. So proved. समझ में आया? हाँ बोलो। करस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स। तू तू मेरे वीडियोस क्या आंख और कान बंद करके देखता है क्या गधे? तो उसमें पूरा एक्सप्लेन किया मैंने, है कि नहीं? फर्स्ट वीडियो में व्हाट इज सीपीसीटी? तू कैसे नोट्स बनाता है यार? बट तू हाउ हाउ यू आर लाइक, आई डोंट अंडरस्टैंड दिस अनअवेयरनेस व्हाइल वॉचिंग द वीडियोज और मेकिंग नोट्स, देन व्हाई यू आर आस्किंग मी, यू इडियट? You're showing me a notebook right now, like a fool. Ayush,
ओके ओके गाइस, सो आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर टुमारोज टेस्ट फॉर कॉन्ग्रुएंसी एंड आई एम श्योर यू गोइंग टू नेल इट नेल इट नेल इट मतलब चक दे फट्टे, चक दे इंडिया, है कि नहीं? क्लास टूर नहीं, मैं लैपटॉप लेके नहीं जा सकता, ये लोग कर सकते हैं क्लास टूर, उनको करवाऊंगा, तुम लोग घर पे बैठो, बाय।